तो अभी मैंने एक चीज़ ऐसी नोटिस की है जो कि मैं आपको भी दिखाता हूँ। भाई लिटरली सायनात सो रहा है, वो भी इतनी गहरी नींद में है। आपको दिखाता हूँ वो क्या कर रहा है। Rage on that beat, going crazy. गुड मॉर्निंग, वेलकम टू अ न्यू व्लॉग। तो फिलहाल अभी सुबह के 10:30 बज रहे हैं। तो आज नीचे आ चुके हैं हम लोग जल्दी, क्योंकि मुझे बहुत सारा काम है। तो आज भूत आ गया। इससे भी लेकर आया हूँ। ओ भाई मैंने उल्टा मास्क पहना था क्या? क्या पता। अरे तो अभी पापा ये को जाने वाला है क्लास करने के लिए। इसके मैं अरे यार याद करूंगा तुझे। अबे यार बाजू के घर में ही जा रहा है। बाजू के घर में जा रहा है ब्रो। उधर तुझे कौन देखता है? तुझे काम पे अभी मैं टिक्का गया क्या? तो दरवाजा ओपन कर। तो चलिए अभी फिलहाल तो मैं काम कर रहा हूँ और आपसे थोड़ी देर में मिलता हूँ। सो फाइनली भाई साहब आ चुके हैं क्लास करके। कैसे रही क्लास? एकदम भारी। एकदम भारी। कितने बज रहे हैं अभी? ये कहाँ है बे? 120। एक कहाँ है ये? तुम्हारे हाथ में क्या पकड़ा है तुम? 120। तो अभी इसकी क्लास ख़त्म हो चुके हैं। तो अभी चल यार, मुझे बहुत भूख लगी है। इसलिए तो और मैं भी आया। हाँ, और आज तो भाजी भी ऐसी है ना, मतलब खा के पनीर। ओए होए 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 भाई, पनीर मतलब ओए होए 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 होए, मक्खन मतलब हमारा मजा पहला आ प्यार, जाएगा हमारा आज पहला प्यार पनीर। तो। मजा आ जाएगा आज तो यार। हम तो ना बाहर होटल में गए, वहाँ पे भी पनीर खाते हैं। कहाँ पे? डब्बा कहाँ पे? तो चलिए, सो ये रही पनीर की आणि सब्जी और अजून ये रही जास्त आणले चपाती। आपण खायला पण असं हाँ, आणली. उसके पास भी, मेरे पास भी सेम सेम। तो फिलहाल अभी हमने लंच कर लिया है और अभी ये कर रहा है पढ़ाई। पढ़ाई भी देखना क्या कर रहा है, डिक्शनरी पढ़ रहा है। हाँ तो अच्छा ही तो है ना। कर कर कुछ तो कर, पढ़ाई कर, सिर्फ पढ़ाई कर। कुछ तो समझ में तो आएगा कौन सी चीज को क्या बोलेगा। सही बात है, सही बात है। ये देखना है कैसा सोया हुआ है। एक एक क्या ओढ़ कर सोया है? क्या रख कर सोया है ये? अभी क्या हुआ, क्या है तुझे, क्या हुआ है, क्या हुआ है ब्रो? व्हाट हैपन? सोई आ रही है, सॉरी नींद आ रही है। सो जा फिर। ये जैकेट अच्छी है हाँ इसकी भाई। आंखों पे पूरा, आंखों तक, मतलब कुछ पहन, मतलब ओढ़ने की जरूरत ही नहीं है। सीधा जैकेट की चैन ऊपर कर दो और खत्म। अच्छी है जैकेट से। चलिए मैं अपना काम करता हूँ। तो अभी मैंने एक चीज़ ऐसी नोटिस की है जो कि मैं आपको भी दिखाता हूँ। भाई लिटरली सायनात सो रहा है, वो भी इतनी गहरी नींद में है। आपको दिखाता हूँ वो क्या कर रहा है। ये देख कैसे सोया पड़ा हुआ है ये। और आवाज़ देखना, कराटे ले रहा है लिटरली। ये लिटरली कराटे ले रहा है, मतलब ये मुझे नहीं पता आपको सुनाई दे रहा है या नहीं। मुझे नहीं पता आपको सुनाई दी है या नहीं दी, लेकिन लिटरली वो कराटे ले रहा है सोते हुए। देखना यार। तो चलिए मैं काम करता हूँ। तो भाई साहब फिलहाल अभी बज रहे हैं शाम के 4:30 और भाई लाइट जाकर 1 घंटा हो रहा है, लेकिन अभी तक लाइट आने का नाम ही नहीं ले रही है। अंदर तो शूट नहीं कर सकता क्योंकि अंदर बहुत ही अंधेरा है और वो ऐसे ही सोया पड़ा हुआ है। देखना कुछ नहीं दिख रहा और यहाँ पर सोया हुआ है। हाँ,
क्या करे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। भाई दिख, वो देखना वहाँ पर सोया हुआ है। सो फाइनली ये उठ चुका है और अभी तक लाइट नहीं है लिटरली ब्रो। 5 बज रहे हैं यार, 2 घंटे हो गए, 2 घंटे। तो मार खाएगा। सोकर उठने के बाद ये जरा सा स्क्रू यहाँ का ढीला हो चुका है इसका। ले टाइट कर देता हूँ देख। रुक मैं टाइट कर देता हूँ इससे। ए रुक यार। चेक कर देगा। अरे तिकडे काहीच दिसत नाही आहे लिटरली, इथंच दिसते थोडंसं। अभी लाइट नहीं है तो कर लो थोड़ा सा सहन आप लोग भी। हम भी कर रहे, तुम भी करो। आप भी, हम भी तो एडजस्ट कर रहे हैं इतने कम सब्सक्राइबर के साथ। हम भी कर लो। तू भी कर ले अभी थोड़ा सा एडजस्ट, मैं टाइट कर देता हूँ थोड़ा सा। चल जाता हूँ मैं भी। जा जा, निकल निकल। ये कोई गलती थी दिमाग में। हाँ चल ना। सो फाइनली मैं घर पर आ चुका हूँ। कहाँ पे गए थे? अभी गए था। घर में ही था मैं। तो ऐसे क्यों बोल? तू घर पे आ चुका है फाइनली। हाँ। तो वो बाहर गया था, तो अभी वो आ चुका है। शाम के 6:30 बज रहे हैं और कुछ खाना है। ये रहा नहीं जाता। मेरे मन की बात थी। मेरे मन में लड्डू फूटा। अब तू कुछ तो खिलाना है तो मैं यहाँ से हिलूंगा नहीं। मुझे क्या लगता है पता है क्या? क्या लगता है तेरे को? शायद हमें पानी पूरी खानी चाहिए। वहाँ पे हाँ, क्योंकि पेट्रोल भी तो नहीं डलवाना है यार। बता तो सही क्या खाएं यार। उधर जाने का मतलब बहुत लंबा है वो। चल मैं चलाता हूँ गाड़ी। पुलिस आ गए ना उसका उनके आंग पर कर दूंगा। पहले सोच, क्या बहुत दिन हो गए समोसा नहीं खाए। समोसा खाने के फिर। समझो छोड़, बहुत दिन हो गए वहाँ पे। वो कॉलेज पर मिलता है ना वो वाला। चल अरे यार, लंबा नहीं जाना है हमें किधर भी, इधर ही तो? पास में जो मिलता है वही खाए। 4 समोसा लाते हैं ना, उसमें है। तू 2 खा, मैं 2 खाता हूँ, बस दैट्स इट। मस्ती करने की। और कुछ तो आए क्या? तो फिलहाल अभी रात के 10:30 बज रहे हैं और जस्ट मैं अभी घर पर आया हूँ, जो कि मैं अपने दोस्तों के साथ बाहर गया था। उसका कुछ काम था, पार्सल देने का भी था, और उसने बोला चल कुछ खा ही लेते बाहर, क्योंकि बहुत दिनों बाद हमने मिले और उसके बाद कुछ खाया बर्गर वर्गर। तो वो यहाँ पर मैं कुछ शूट नहीं कर पाया क्योंकि शर्म आती है भाई। तो कोई बात नहीं। तो अभी मुझे जाना है डिनर करने के लिए। तो डिनर तो मैं नहीं करूँगा, थोड़ा सा ही खाऊँगा, और उसके बाद मैं एडिटिंग भी अभी नहीं होने वाली मेरी। कल सुबह ही जल्दी उठकर 6:30 बजे उठकर कर दूँगा, क्योंकि अभी मेरे फ़ोन में 3% चार्जिंग है। अभी 2% हो जाएगी ना तो वीडियो भी बंद हो जाएगी। तो फिलहाल आज का व्लॉग यहीं पर एंड करता हूँ। आई होप आप सबको पसंद होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।